एक गरीब लड़का रोज मंदिर की सीढ़ियों पर बैठकर भगवान से कहता, भगवान, कोई चमत्कार कर दो, मेरी जिंदगी बदल दो। एक दिन उसे मंदिर के पास एक पुरानी घंटी मिली। जैसे ही उसने घंटी बजाई, अचानक एक बड़ा सा बक्सा प्रकट हुआ। लड़का चौंका, बक्सा खोला और निकली एक बिल्ली जो बोली, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वरना अगली बार ये घंटी सिर्फ मुझे ही बुलाएगी। अगले ही पल बिल्ली ने उसकी रोटी उठाई और भाग गई। मॉरल: चमत्कार का इंतजार मत करो, मेहनत और सब्सक्राइब दोनों जरूरी हैं।